तो हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बतलाने वाला हूँ कि जो इंस्टाग्राम आप लोग स्टोरी चेक कर रहे हो, ठीक है। बहुत लोगों को क्या प्रॉब्लम आ रही है कि जो आप लोग स्टोरी तो चेक कर रहे हो, सबका देख रहे हो, बट जो म्यूजिक है वो मतलब आप लोग को सुनाई नहीं दे रहा है। बट जो पीस वगैरह वही जो कोई मेंशन मार रहा है तो उनका मतलब जो आवाज है सुनाई दे रहा है, और जो रील्स वगैरह आप लोग देख रहे हो उसका भी आवाज सुनाई दे रहा है। बट किन किन लोग का, बहुत लोग का, बंदों का मुझे एसएमएस कर रहे थे कि भैया मेरा इंस्टाग्राम का स्टोरी में बहुत लोग को देख रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ, तो म्यूजिक ही शो नहीं हो रहा है। तो इसका वीडियो कुछ बतलाई। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम है अभिषेक और आप लोग देख रहे हो यूट्यूब चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में सीमादार वीडियो आप देख पाए। एंड इस चैनल पर टेक्निकल से हर जरूरत वीडियो आपको मिलता रहेगी। अभी तक मेरे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कीजिए, वहां से मेरे ब्लॉग चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड जिसको भी इंस्टाग्राम पर फॉलो चाहिए, ठीक है, जिनको भी इंस्टाग्राम पर फॉलो चाहिए, मैं अभी लो प्राइस में फॉलो दे रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना और मुझे एसएमएस कर देना हाँ भैया मुझे चाहिए। जिनको भी अपडेट मार्केटिंग में ज्वाइन होना है, मैं भी ज्वाइन हो चुका हूँ। जिनको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, वहां से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो और ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो। तो गाइस बिना देरी को इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको मोबाइल ओपन कर लेना है। मोबाइल ओपन करने के बाद यहाँ पर प्ले स्टोर में चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को सर्च बार में लिखना है इंस्टाग्राम, ठीक है। जैसे जैसे मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ वैसे आप लोगों को करना है। तो इंस्टाग्राम लिखने के बाद जैसे यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये इसको अपडेट नहीं है तो सिंपल आपको इसको क्या कर लेना है, अपडेट कर लेना है, ठीक है। जैसे जैसे मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ वैसे वैसे करना है। अपडेट करने के बाद इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पर आएगा योर ए बेटा रजिस्टर। तो यहाँ पर आप लोगों को एक ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा है, उस पर आप लोगों को ज्वाइन हो जाना है। इसमें ज्वाइन हो जाइएगा तो आपका कुछ भी जैसे आईडी का ऑप्शन, कुछ भी इंस्टाग्राम फ्यूचर अपडेट होता है तो फ्यूचर में आपको पहले ही मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको आपको ज्वाइन हो लेना है। जो सेकेंड ट्रिक का बात करें फिर भी आपको ठीक ना हो म्यूजिक प्रॉब्लम, तो आपको सिंपल इंस्टाग्राम पर ग्लिच वगैरह चलते रहते हैं, इसके कारण वैसा हो रहा है आपके साथ में, ठीक है। आप साथ में बहुत सारे के साथ हो रहा है तो टेंशन नहीं लेना है, वो 1-2 दिन के अंदर में ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगी, ठीक है। तो टेंशन ना लें आप। थर्ड ट्रिक की बात किया जाए तो आप लोग ध्यान से सुनिए कि आपको ठीक ना हो म्यूजिक प्रॉब्लम, तो आपको सिंपल इंस्टाग्राम क्या करना है, यहाँ से आप लोगों को अनइंस्टॉल कर देना है और फिर से डाउनलोड कर लेना है और फिर से अपना आईडी को ओपन करना है। वहाँ पर ठीक हो जाए तो सही है, न तो फिर एक प्ले स्टोर पर फिर से जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इंस्टाग्राम एक लाइट होता है, ठीक है, तो उसको आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है गाइस। तो उसको डाउनलोड कर लेना है, 2.1 ऐसा MB का रहता है, ठीक है। उसको डाउनलोड करना है, उसमें अपना आईडी ओपन करना है, वहाँ से स्टोरी देखना है। शायद सही हो जाए तो सही है। तो गाइस आई होप आप लोगों को कुछ मेरे वीडियो से सीख के गए होंगे। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यानी कि फिर भी आपका आईडी सोल्व ना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ से आप मुझे फॉलो करके एसएमएस कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।